वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद आयशा। नाजरीन, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जैसे जैसे आपको पता है सर्दियों का मौसम आ रहा है, नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब और रेशे की बहुत सी शिकायत होती हैं, बड़ों में भी और बच्चों में भी। ठीक है, तो उसके लिए ये घरेलू टोटके, इन चीज़ों का आपने यूज़ करना है तो आपकी जो है छाती या रेशा होगा, गला ख़राब होगा तो वो बहुत आसानी से खुल जाएगा और आपको बहुत सुकून महसूस होगा। इवन कि यहाँ तक कि अगर आपको सांस लेने में भी प्रॉब्लम है तो वो भी इससे बहुत बेहतर हो जाती है। इसके लिए जो चीज़ें हमें चाहिए होंगी वो हैं काली मिर्च, ये मैंने ली हैं 5 से 6 अदद। ठीक है, अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा, उसके मैंने पीसेस कर लिए हैं, 2 लौंग, लेमन ग्रास के 4 टुकड़े और ये एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। इन सब चीज़ों को मैंने पानी में बॉईल करने के लिए रख देना है। तकरीबन 4 से 5 गिलास मैंने पानी लिए हैं। जब वो पक के 2 रह जाएंगे तो फिर मैं इसको उतार लूँगी। नाज़रीन, पानी मैंने पहले से बॉईल करने के लिए रखा हुआ था, अब मैं इसमें चीज़ें ऐड करूँगी। ये जो कावा है ये बड़े तो ज़रूर पिएँ क्योंकि ये उन्हीं के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, लेकिन आप बच्चों को भी दे सकते हैं, तकरीबन 7 से 8 साल के बच्चों को। इससे कम के बच्चों ने ये नहीं यूज़ करना क्योंकि ये चीज़ें सारी गर्म होती हैं। जी नाज़रीन, ये हमारा कहवा तैयार है। इसको मैंने 10 से 12 मिनट पकाया है, इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाना। इसको गरम गरम सर्व करें और बेशक इसमें अगर आप चाहते हैं तो अपने टेस्ट के मुताबिक चीनी या शहद ऐड कर लें। शहद 10 से 12 मिनट पकाने के बाद ये कहवा तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत इफ़ेक्टिव है, सर्दियों में आपके बहुत काम आएगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। चला फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।